शिक्षिका पढ़ाने के बजाय खर्राटे ले रही है। कहा जाता है कि जब इन्हें इसके लिए टोका गया तो ये लड़ाई करने लगी, ये दूसरों से झगड़ने लगी। महिला शिक्षक हैं, अपना नींद पूरा करने के लिए इन बच्चों का भविष्य कैसे अंधकार में धकेल रही है। नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं लाइव स्ट्रीम। आज शिक्षक दिवस है। ऐसे में एक कबीर का दोहा है, गुरु गोविंद दो खरे काके लागू पाओ, बलिहारी गुरु आप हैं जिन गोविंद दियो बताए। यानी कि एक शब्दों में समझे तो गुरु का जो पद है वो भगवान से भी ऊपर है, यानी गुरु भगवान से भी ज्यादा पूजनीय है। लेकिन बिहार में कुछ ऐसे भी गुरु हैं जो पूरे शिक्षक समाज को शर्मिंदा कर रहे हैं। चलिए, खबर कटिहार से आई है और हम सीधे आपको बिना कुछ बोले तस्वीरें दिखाते हैं और आप खुद इस तस्वीर को देखकर समझिए किस तरीके से आज पूरा शिक्षक समाज एक महिला शिक्षिका की वजह से शर्मिंदगी महसूस कर रहा होगा। ये खबर कटिहार की है। आपको बताते चले कि कटिहार के आजमनगर प्रखंड की महेशपुर पंचायत अंतर्गत श्रीलोक गांव स्थित प्राथमिक विद्यालय श्रीकोल अनुसूचित जाति का ये स्कूल है और इसमें बच्चे पढ़ रहे हैं और शिक्षिका पढ़ाने के बजाय खर्राटे ले रही है। कहा जाता है कि जब इन्हें इसके लिए टोका गया तो ये लड़ाई करने लगी, ये दूसरों से झगड़ने लगे। सबसे पहले आप ये तस्वीरें देखिए किस तरीके से नन्हे मुन्ने बच्चे, किस तरीके से जो नौनिहाल है अपना भविष्य उज्जवल करने के लिए जिस विद्यालय में हर रोज जाते हैं, लेकिन ये जो महिला शिक्षक हैं अपना नींद पूरा करने के लिए इन बच्चों का भविष्य कैसे अंधकार में धकेल रही है। लेकिन ताज्जुब तो इस बात का है कि जब इस पूरे प्रकरण की जानकारी वहाँ के जो प्रभारी है उनको भी है, लेकिन वो चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते। उनका कहना है कि अगर मैं कुछ करने गया तो ये हमसे लड़ने लगती है। आप खुद सुनिए कि उस स्कूल के प्रभारी मोहम्मद मुजफ्फर का क्या कुछ कहना है। कार्रवाई की जाएगी उसको, अगर मतलब कि वो सोती है। बिल्कुल, वो जो है क्या स्कूल आती क्या गए सोने के लिए? ये हो गया, उससे हमारा मतलब होटो हो गया। क्या देख लेंगे अभी? क्या देख लोगे तुम? कौन ये बात कौन बोल रही है? वही टाइम ले आओ। कौन वही सर? वो जो शिक्षित क्या नाम है आपसे? आप कैमरे पर देख करके बात कीजिए। कौन वही? कौन आपको धमका रही थी? दीपाली है। दीपाली है। कौन है दीपाली? शिक्षिका है। कौन है? आप अपना परिचय दीजिए। आपका क्या नाम है? मोहम्मद मुजफ्फर। कौन से पद पर हैं यहाँ पर? प्रभारी। तो आपने स्कूल के प्रभारी को सुना। आपको बताते चले कि आज शिक्षक दिवस है। ऐसे में हर कोई शिक्षक दिवस को लेकर अपने गुरु को बधाई देता है, शुभकामनाएं देता है और हर इंसान के जीवन में एक ऐसा शिक्षक होता है जिससे वो कुछ सीख कर आगे बढ़ता है। लेकिन जरा सोचिए कि अगर किसी बच्चे के जीवन में इस तरीके की शिक्षिका हो तो उस बच्चे का जीवन कैसा हो। आप तस्वीरें देख सकते हैं कि इन्हें कोई बात का डर नहीं है, इन्हें किसी का भय नहीं है। बच्चे कहते हैं कि बार बार इन्हें उठाया जाता है फिर भी ये नहीं उठती हैं और इसी कुर्सी पर बैठ के हर रोज आराम फरमाती है। आप नीचे चेयर के नीचे देख सकते हैं कि एक डंडा भी रखा हुआ है, एक छड़ी रखी हुई है। शायद ये बच्चों की पिटाई करती होंगी अगर बच्चे इन्हें नींद में डिस्टर्ब करते होंगे तो। और उसके अलावा देख सकते हैं कि कैसे छोटे छोटे बच्चे हैं, आवाज़ लगाते हैं। जब ये मैडम सो रही होती हैं तो मैडम मैडम करके आवाज़ लगाते हैं। एक बार में इनकी नींद नहीं खुलती, जब बच्चे 2-3 बार बोलते हैं तब इनकी नींद खुलती। तो ये है बदलता बिहार। आप इस बदलते बिहार के बारे में क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। आप देख रहे हैं लाइव सिटीज, हमारे साथ बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ ट्विटर के माध्यम से हमसे जरूर जुड़े। धन्यवाद।